भक्त बोला, भगवान मैं पापी हूँ, मुझे दर्द दो, दुख दो, मुझे बर्बाद कर दो, मेरे पीछे भूत लगा दो भगवान। अबे एक लाइन में सीधे बोलना कि बीवी चाहिए। पत्नी अपने पति से बोली, रात को तुम सपने में मुझे गालियां दे रहे थे और मेरे माँ बाप को कोस रहे थे, क्यों? पति ने कहा, झूठ बोलती हो तुम, मैं उस वक्त सोया ही नहीं था। पत्नी पिछले एक हफ्ते से कुत्ता खरीदने की जिद कर रही थी। पति तंग आकर, समझ में नहीं आ रहा है कि तुम कुत्ता ही क्यों खरीदना चाहती हो? पत्नी, क्योंकि जब तुम ऑफिस चले जाओगे तो मेरे आगे पीछे दुम हिलाने वाला कोई तो हो। पत्नी पति से बोलती है, आप मुझे रानी क्यों बोलते हो? पति ने कहा, क्योंकि नौकरानी बोलना थोड़ा लंबा हो जाता है। पत्नी गुस्से से, तुम्हें पता है कि मैं तुम्हें जान क्यों बोलती हूँ? पति ने, नहीं पता, बताओ तो जरा। पत्नी, क्योंकि जानवर बोलना थोड़ा लंबा हो जाता है। एक बाप ने अपने नालायक लड़के को डांटते हुए कहा कि पानी सिर से ऊपर होता जा रहा है। उस समय उसकी बीवी जो बाथरूम में टब में नहा रही थी, कहने लगी, डार्लिंग तुम कहाँ से देख रहे हो? दरवाज़ा तो बंद है।